देखो भाई, प्रोडक्ट ऑफ टू मैटर, दो मैटर के बीच में प्रोडक्ट, जैसा कि हमने मेंशन किया था, दो टाइप्स की होती है, दो प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डिस्कस डॉट प्रोडक्ट। या फिर इसको बोल सकते हैं हम स्केलर प्रोडक्ट। नोटेशन क्या रहती है? ए वेक्टर डॉट B vector. Let us consider two vectors, A vector and B vector, such that angle between them is theta. Angle between them is theta. Consider a vector and another vector is a b vector, and angle between these two vector is theta. By definition, दो वेक्टर के बीच में डॉट प्रोडक्ट को कैसे डिफाइन करते हैं हम? ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर इक्वल टू ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कॉस ऑफ थीटा। थीटा ध्यान दें, ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ फर्स्ट वेक्टर, मैग्नीट्यूड ऑफ अनदर वेक्टर and cos of angle between the two vectors. This is definition of a dot product of two vectors. Let us check, this is a scalar quantity, this is also a scalar quantity, and cos of theta is also a scalar quantity. Of course, a number between minus 1 and 1. Okay? तो ये है इसकी डेफिनेशन, सभी को क्लियर है। अगर हमें कहीं भी दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट करना होगा तो हमें जरूरत है एक दोनों वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड की और उनके बीच में एंगल की। ओके, इस डेफिनेशन को हम अप्लाई करते हैं फंडामेंटल यूनिट वेक्टर्स के पास, दैट इज आई कैप। This is it. So, we have these three coordinate axes. This is x axis, and this is y axis, and this is z axis. Angle between x axis and y axis is 90. Angle between z axis and y axis is 90 degrees. Or angle between z axis and x axis is also 90 degrees. Also 90 degrees. These three axes are mutually perpendicular axes. And in this direction we always take a unit vector i cap. And in this direction we take another unit vector j cap. And in this direction we define Another vector k cap. These three are unit vector. I cap, j cap, and k cap. We also know that magnitude of i cap equal to magnitude of j cap, magnitude of k cap equal to 1 unit.
unit vectors. So magnitude of them is equal to one unit each. अगर हम ये डेफिनेशन जो डॉट प्रोडक्ट की है ये इन वेक्टर्स के ऊपर लगाएं, यूनिट वेक्टर्स के ऊपर लगाएं, तो हमें क्या मिलेगा? देखो आई कैप डॉट जे कैप, आई कैप डॉट जे कैप इक्वल टू दीज टू आर वेक्टर्स जस्ट लाइक एज ए वेक्टर एंड बी वेक्टर. दिस इज आई कैप and this is a j cap and angle between these two vectors is 90. Magnitude of first vector, magnitude of second vector, cos of 90, and you know the value of cos 90 is zero. Then this is equal to zero. Not zero vector, because dot product of two vectors is always equal to a scalar. This is called scalar product. क्योंकि जब हम दो वेक्टर के बीच में डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो वो क्या आता है? एक स्केलर क्वांटिटी आता है. और अगर हम j वेक्टर डॉट k वेक्टर करते हैं तो मैग्नीट्यूड ऑफ j, मैग्नीट्यूड ऑफ k कैप cos of 90 इक्वल टू दिस इज आल्सो इक्वल टू 0. और अगर हम k डॉट i करते हैं, k वेक्टर डॉट i कैप करते हैं, दिस इज आल्सो इक्वल टू 0. नॉट यहां पे अगर हम j डॉट i कहें, दिस इज आल्सो इक्वल टू 0. तो ऑर्डर में ऑर्डर इंपॉर्टेंस नहीं रखता यहां. कि आप a वेक्टर डॉट b वेक्टर कर रहे हो या दो वेक्टर डॉट ए वेक्टर डॉट, तो ये भी नोट करने का पॉइंट है. ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर इज इक्वल टू बी वेक्टर डॉट ए वेक्टर. आल्सो व्हाट कैन यू से अबाउट दिस आई कैप डॉट आई कैप? क्या कह सकते हो आप? जीरो. व्हाई? कितना एंगल होगा? जीरो. कोस ऑफ जीरो, देन वन इंटू वन इंटू वन, दिस गिव्स अस वन. सिमिलरली Let us take another example. We have p vector whose magnitude equal to 2 unit, and we have another vector q vector whose magnitude is equal to mass unit level. और एंगल बिटवीन देम इज थीटा. दिस इज पी वेक्टर एंड दिस इज क्यू वेक्टर एंड एंगल बिटवीन देम इज 60 डिग्री एंड दे आर डिफाइंड एज हुज मैग्नीट्यूड इज डिफाइंड एज दिस. देन व्हाट कैन यू से अबाउट पी वेक्टर डॉट क्यू वेक्टर? व्हाट इज द डॉट प्रोडक्ट ऑफ दिस टू vectors? Then apply definition of dot product. Dot product of any two vectors is defined as magnitude of first vector, magnitude of second vector, cos of theta and cos of theta, angle between them.
And what is magnitude of P vector? 2 units. 2 units. What is magnitude of Q vector? 5 units. And what is it? 1/2. 4/16. And this cancel out this. Cos of 60 is equal to 1/2. 1/2. So it is equals to 5. Let us check dot product of any two vectors gives us a scalar. Clear? Yes, sir. So this is most important formula. आप इनको formula भी कह सकते हो. अगर आपको कॉन्सेप्ट आता तो आपको ये रटने की जरूरत नहीं है. अगर कोई आपसे जे डॉट के पूछे तो आप सिंपली सोचो वी हैव टू प्रोवाइड टू वेक्टर्स बिटवीन द एंगल इज 90. सो डॉट प्रोडक्ट इज इक्वल टू 0. एंड दीज आर इंपॉर्टेंट. अनदर इंपॉर्टेंट एंड वेरी वेरी यूजफुल फॉर्मूला इज A vector dot A vector. What can you say about this result? A vector dot A vector. Vector. क्या कह सकते हैं? Magnitude of A vector equal. Magnitude of A vector cos of zero. This gives us magnitude of A ka स्क्वायर. कई बुक्स के अंदर आप ये वेक्टर इसका जो मैग्नीट्यूड है ऐसे भी हो सकता है ए स्क्वायर. दिस इज आल्सो रिप्रेजेंट मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर. ओ ए वेक्टर डॉट ए वेक्टर इज ए स्क्वायर वेयर ए इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ दैट वेक्टर. या ये वाली नोटेशन तो आपको प्रॉपर मीनिंग दे रही. तो मैथ्स के अंदर आप ये यूज करो क्योंकि एग्जांपल्स के अंदर और क्वेश्चंस के अंदर मैग्नीट्यूड के स्क्वायर को या मैग्नीट्यूड को ऐसे रिप्रेजेंट करता है इसकी वजह से. हमारी ये बात समझ तो इसको हम हाँ कहीं बुक्स में लिखा हो तो इसके लिए बता दिया कि कंफ्यूज नहीं हो. दिस इज योर क्लियर है. ये जो डेफिनेशन है ना ये वाला डेफिनेशन ये बड़े काम. और एक चीज और होगा जब हम क्वेश्चंस को या कॉन्सेप्ट को डील करते हैं ना फिजिक्स में तो हमारे पास दो वेक्टर क्वांटिटी तो होती है लाइक इलेक्ट्रिक फील्ड एंड इलेक्ट्रिक फोर्स. नहीं आई बात समझ में? इलेक्ट्रिक फील्ड एंड इलेक्ट्रिक फोर्स और इनको कैसे मेंटेन करना है और भी कोई भी दो फिजिकल क्वांटिटी जो वेक्टर क्वांटिटी होती है तो जब भी हम उनका दो का डॉट प्रोडक्ट करते हैं ना एक स्केलर क्वांटिटी आती है और उसको स्केलर को समझने का एक और वे हमें मिल गया कि उसको हम एक किसी भी स्केलर क्वांटिटी को हम दो वेक्टर की हेल्प से भी समझ सकते हैं. देखो अब तक अगर मैं आपसे कहूँ व्हाट इज स्केलर क्वांटिटी यू कैन इजीली से हैविंग मैग्नीट्यूड हो हैविंग ओनली मैग्नीट्यूड या फिर कहोगे जिनके पास मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन ना हो. लेकिन अब हम ऐसे कह सकते हैं ना कि कोई स्केलर क्वांटिटी को हम किसके क्रम में जाके समझ रहे हैं वेक्टर के क्रम वेक्टर्स की फॉर्म डील करते हैं वेक्टर्स के साथ और डिफाइन अल्टीमेट हम बात किसके बारे में कर रहे होंगे स्केलर के बारे में. नहीं आई बात समझ में? अब आपको अगर 5 लिखना तो आप दो वेक्टर्स की डॉट प्रोडक्ट की फॉर्म में लिख सकते हैं. अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने के बाद फिर हम इसको थोड़ा सा और बढ़ाएं और उसी के साथ ये पोज कर दो. दो वेक्टर की डॉट प्रोडक्ट है ए वेक्टर डॉट b वेक्टर डिफाइन एज फर्स्ट वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेकंड वेक्टर का मैग्नीट्यूड और cos थीटा के बिटवीन है. अब इसको इस कांसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन करते हैं व्हाट इज द एंगल बिटवीन एंगल बिटवीन
two vectors what is angle between two vectors a vector and it defined as I cap j cap plus k cap and b vector I cap minus j cap plus 2 k cap. This is your question. तो इसको समझने के लिए इस क्वेश्चन को डील करने के लिए मैं थोड़ा सा डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स को और एक्सप्लोर कर रहा हूँ. अगर इस तरीके से वेक्टर डिफाइन हो जाए या इस तरीके के वेक्टर हमें मिले एज ए स्टेटमेंट तो उनका डॉट प्रोडक्ट कैसे हमें हेल्प करेगा कि हम उनके बीच में एंगल फाइंड आउट कर पाए. क्योंकि डॉट प्रोडक्ट के अंदर एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स का तो जिक्र है तो cos थीटा हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं. cos ऑफ एंगल बिटवीन देम इक्वल cos ऑफ थीटा इक्वल्स टू a वेक्टर डॉट b वेक्टर अपॉन a वेक्टर का मैग्नीट्यूड और b वेक्टर. तो इसको भी हम एक जनरली एक फॉर्मूला बोल सकते हैं. cos of angle between two vector is defined as cos of theta equal to dot product of two vectors upon एक वेक्टर का मैग्नीट्यूड और दूसरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड. इसी को हमें इससे आए क्योंकि यहाँ पर दीज टू आर स्केलर और मल्टीप्लाई विद cos ऑफ थीटा उस साइड लेके जाओ तो किस में चले जाएंगे डिवाइड डिनोमिनेटर के रूप में आ जाएंगे. तो इसको समझने में तो कोई दिक्कत नहीं है. तो इसको बिगड़ ठीक हो cos ऑफ थीटा इक्वल टू a डॉट b अपॉन a वेक्टर का मैग्नीट्यूड एंड सेकंड वेक्टर. अब हम बात करते हैं अगर हमारे पास एक वेक्टर हो a वेक्टर इसको हम क्या लिख दें कैपिटल से क्या लिखना पड़ेगा कैपिटल कैपिटल से. तो ए वेक्टर इक्वल टू एक्स वन आई कैप वाई वन जे कैप और जेड वन के लिए है एंड बी वेक्टर इज इक्वल टू स्मॉल से भी ले सकते हैं जो जरूरी नहीं है कैपिटल से ही स्मॉल से भी वेक्टर को कैपिटल से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो और स्मॉल लेटर से कोई आ रहे फर्स्ट में. तो b वेक्टर इज डिफाइंड एज x2 i कैप y2 j कैप प्लस z1 z2 k कैप 2 k कैप. और अगर हमें डिफाइन करें और डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर तो उसका देखो क्या मेथड है a वेक्टर डॉट b वेक्टर. तो सबसे पहले आप लिखो फर्स्ट वेक्टर विच इज एक्स वन आई कैप वाई वन जे कैप प्लस जेड वन के कैप डॉट का साइन है डॉट लगा क्लियर. और फिर सेकंड वेक्टर एक्स टू आई कैप प्लस वाई टू जे कैप प्लस जेड टू के कैप ओके. अब जो सिंपल मल्टीप्लाई करनी है लेकिन निशान आएगा बीच में डॉट का जो तरीका होता है ना सिंपल मल्टीप्लाई का वही रखना है. क्या होता है तरीका मैं जस्ट कंसीडर एग्जांपल x1 plus y1 plus z1 into x2 plus y2 into z2. दिस इज नॉट वेक्टर प्रोडक्ट दिस इज सिंपल स्केलर प्रोडक्ट. तो ये करना होगा आपको पहले x1 की जो मल्टीप्लाई ना इन तीनों से होगी y2 आगे बात समझ में. और लिखा जाएगा कैसे x1 x2 x1 y2 x1 z2 फिर प्लस y1 x2 y1 y2 y1 z2. तो सेम तरीका ही रहेगा लेकिन बीच में वेक्टर से डील करें तो क्या आ जाएगा डॉट प्रोडक्ट. तो देखो सबसे पहले आप क्या सेलेक्ट करोगे x1 तो ये पार्ट ये जो है इसकी डॉट प्रोडक्ट पहले इसके साथ फिर इसके साथ और फिर इसके साथ. तो x1 i कैप
dot x2 I cap plus x1 I cap dot y2 j cap plus x1 I cap dot z2 k cap. ये तो एक के द्वारा होगा ना, अब इसका नंबर प्लस y1 j cap dot x2 I cap x2 I cap plus y1 j cap dot y2 j cap y1 j cap dot z2 k cap और इसी प्रकार अब किसकी बारी है z1 की z1 k cap dot x2 I cap x2 I cap plus z1 k cap y2 j चुप रहो थोड़ा सा ध्यान से देखो, अगर हम इसकी बात करें दिस इज डॉट प्रोडक्ट ऑफ दिस टू वेक्टर्स, मैग्नीट्यूड कितना इस वेक्टर का कोई बताएगा? x1 इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बिटवीन देम इज डायरेक्शन इज सेम एंगल बिटवीन देम इज जीरो जीरो अरे बस ना अब ध्यान दो यहां पर दिस टू आर वेक्टर्स इन दो वेक्टर्स के बीच में एंगल कितना है 90 तो दिस इज वेक्टर अलोंग विद एक्स एक्सिस नॉट अ यूनिट वेक्टर इट इज अ वेक्टर हुज मैग्नीट्यूड इज x1 x1 इट इज अ वेक्टर अलोंग y एक्सिस इट्स मैग्नीट्यूड y2 तो इन दोनों के बीच में एंगल क्या है 90 90 के रिंग का डॉट प्रोडक्ट किसके बराबर है 0 के और इनका डॉट प्रोडक्ट किसके बराबर है ये 0 ये 1 ये 0 ये जीरो ये जीरो और यहाँ पर ये जीरो ये जीरो नहीं आई बात समझ में ओनली तीन टर्म्स बच गई अब इनका देखो मैग्नीट्यूड ऑफ फर्स्ट एक्स वन मैग्नीट्यूड ऑफ सेकंड एक्स टू कोस ऑफ एंगल बिटवीन देम जीरो जीरो आई एल एन प्लस कोस ऑफ जीरो वन हियर वी गेट वाई वन वाई टू And here we get Z1, Z2. Z1, Z2. And this is your final result. This is your final result. So if we have two vectors, A vector defined as this, and B vector defined as X1 I cap plus Y1 J cap plus Z1 K cap. Then dot product of these two vectors is simply X1 की तो X2 के साथ कर दो जो I cap के आगे है ना दोनों वेक्टर्स उनकी आप कसमें कर दो जो J cap वाले हैं स्केलर कंपोनेंट उनकी कर दो और जो K cap के आगे है स्केलर कंपोनेंट उनकी सिंपल प्रोडक्ट कर दो बस फॉर एग्जांपल वी हैव दिस टू वेक्टर्स A वेक्टर एंड B वेक्टर एंड वी नो हमें क्या यहां क्या कैलकुलेट करना है एंगल बिटवीन दिस टू वेक्टर तो मेरी रिक्वायरमेंट क्या है दो चीजों की रिक्वायरमेंट एक तो इनके मैग्नीट्यूड की और दूसरा इनके डॉट प्रोडक्ट की क्योंकि अगर हम इनके बीच में एंगल निकालना है थीटा देन दिस थीटा इज गिवन एज कोस ऑफ थीटा इक्वल टू डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर एंड मैग्नीट्यूड ऑफ बोथ वेक्टर्स सो वी हैव ए वेक्टर इक्वल टू आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप This implies magnitude of A vector is 1 square plus 1 square plus 1 square. This is root 3. Okay. We have another vector B vector I cap minus J cap plus 2 K cap. The magnitude of B vector is 1 square plus 1 square plus 2 square. ये क्या आ गया हमारे पास चार पांच छह
6. अजीब बात समझ है. Now what is dot product of two vector? A vector dot B vector. तो I cap plus J cap plus K cap dot I cap minus J cap plus 2K cap. And this is equal to I के आगे जो इस वेक्टर के में जो स्केलर कंपोनेंट है और इस वेक्टर में जो कोरस्पोंडिंग स्केलर कंपोनेंट होंगे आपस में क्या कर दो मल्टीप्लाई. तो ये I cap क्या है, x कंपोनेंट क्या है, x 1 स्केलर कंपोनेंट की बात कर रहे हो. हां यहां भी 1 है तो 1 into 1 1 यहां 1 है यहां माइनस 1 है माइनस 1 यहां 1 और यहां 2 है 2 2 प्लस 2 एंड वी गेट इट दिस इज इक्वल टू 2 एनी डॉट प्रोडक्ट इज 2 वी नो दैट that a vector cos of angle between them kyunki hame theta chahiye hame kya chahiye theta so dot product of these two vectors a vector dot b vector upon a ka magnitude a ka magnitude b ka equal to a dot b kya nikal gaya hai a vector dot 2 and what is this root 3 root 6 तो cos of theta equal to देखो root 6 को क्या लिख सकते हैं root 2 into root 3 ये को लिख सकते हैं and root 3 बार root 3 root 6 ये इससे ये कट गया root 2 बच गया नीचे नीचे क्या बच गया 3 एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ थीटा वी डोंट नो डायरेक्टली सो थीटा इक्वल टू cos इनवर्स ऑफ root 2 अपॉन 3 दिस इज आवर फाइनल फाइनल कैलकुलेटर में cos इनवर्स रखें नीचे दिए देखो अगर cos उस साइड जाएगा तो क्या जाएगा cos इनवर्स तो ये हमारे पास cos थीटा इक्वल्स टू root 2 by 3 था तो हमें थीटा बताना हो तो इस cos को उधर ले जाते हैं और ये होता है cos of इनवर्स root 2 upon this is our final answer this is the value of theta hence angle between these two vectors is cos inverse root 2 upon 3 इसके बारे में सभी जानते हैं बस ये लेंथ वाले नहीं जानते इस पे बस ये रख लो cos को उधर जाइए तो क्या हो जाएगा cos की पावर माइनस root 2 upon इसको बोलते हैं इनवर्स ये ट्रिग्नोमेट्री तो ये इनवर्स है जो ट्वेल्थ में है क्लियर है सभी को यस सर यहां से दो चीजें क्लियर होती हैं अगर इस टाइप से वेक्टर्स आ जाए तो हमारे पास क्या होती है उनकी डॉट प्रोडक्ट dot product is simply x1 x2 y1 y2 z1 z2 माइनस होता है माइनस के हिसाब से एड्रेस हो जाए और ये कहां का मत है अगर हमारे पास दो वेक्टर्स हो दो वेक्टर्स का मतलब समझो ये दो वेक्टर्स स्पेस में कहीं भी हो सकते हैं x y z प्लेन में कहीं भी हो सकते हैं लाइक दिस एक वेक्टर ऐसे एक वेक्टर ऐसे कैसे हो सकता स्पेस में अब ये जो वेक्टर है इनके बीच में एंगल थीटा तो दो लाइनों के बीच में एंगल थीटा भी बना सकते हैं जो दिस टू आर लाइंस दिस टू आर लाइन आल्सो तो दो वेक्टर के बीच में हमें क्या मिल जा रहा है कितना एंगल है उनके बीच में इनके बीच में कितना एंगल है ये हमें एक और क्वेश्चन होता है मान लिया एक वेक्टर यहां हो और दूसरा वेक्टर यहां हो दिस इज ए वेक्टर एंड दिस इज बी वेक्टर देन हाउ टू कैलकुलेट एंगल बिटवीन देम तो गिवन ये कि दो अलग अलग है इनके बीच में तो कोई एंगल है ही नहीं ऐसा नहीं हम इनको क्या करते हैं एक ऐसा वेक्टर यहां बना और सिंपली ऐसा वेक्टर यहां एंड दिस इज एंगल बिटवीन थीटा तो एक वेक्टर कहीं दूर है एक वेक्टर कहीं दूर है
ऐसा नहीं कि बीच में एंगल नहीं डिफाइन कर सकते हैं बीच में एंगल बिकॉज वी डील नॉन लोकलाइज्ड वेक्टर ओके यस समझ आया यस सर दिस इज आवर होल आर्टिकल अबाउट डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर एंड डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर हमेशा याद रखें क्या रहता है एक स्केलर तो जब भी हम दो वेक्टर की डॉट प्रोडक्ट करते हैं ये तरीका है और डेफिनेशन इसको ए वेक्टर डॉट ए वेक्टर इक्वल टू ये भी इंपॉर्टेंट ए वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर और इसी के बेस पर बना ये पूरी एक्सरसाइज फिर हम कल उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस को डील करेंगे ताकि ये जो कॉन्सेप्ट किया हमने सेम इसी के ऊपर क्वेश्चन अगर आप सेल्फ पे ट्राई करोगे तो भी हो जाएंगे सही ये चीज पूछी एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स ये वो क्वेश्चन मैंने कल लिया ये सबसे टफेस्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का जब आप सोच सकते हो ये जो क्वेश्चन है सबसे टफेस्ट क्वेश्चन है सिमिलर स्किल क्वेश्चन है ये देख लो आपको कैसा लगा वेरी सिंपल इसका यूज होना एंगल पूछा था तो ये एस यहां से आ सकता बस एंगल ये जब आ गया तो ये दो तीनों चीजें हमारे पास ये तीनों चीजें निकालनी आसान ठीक है इसको आज यहीं तक रखें जब टाइम देखो कितना हो चुका है इसमें कितनी देर वीडियो हो चुकी है पॉज करो